أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين العبد المرتضى والنبي المجتبى والرسول المصطفى سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا ومولانا بالقاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين الميامين سيما بقية الله في الأرضين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد رحمة الله على محبيهم واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين اللهم صل وسلم وزد وبارك على صاحب الدعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمعاتر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الرضوية والجود التقوية والنقابة النقبية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية صلوات على محمد وآل محمد اللهم صل على शजर सब हरजन होते हैं गुंचे बोल पड़ते हैं और अली का जिक्र आ जाए तो शजरे बोल पड़ते हैं सवाब में इजाफे की नियत से दुआ इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुल्ली वलीकल हुज्जत इब्नेल हसन सलावातुक अलैहि वअला आबाए في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا ولن تنسوا صلوات محمد وآل محمد इजाज़त है जनाब सैयदा सलाम अलैहि से बात शुरू की जाए इंशाअल्लाह। देखिए अहले बैत अलैहिस्सलाम और अल्लाह सुबहानहु व तआला का ऐसा लतीफ़ रिश्ता है। अहले बैत अलैहिस्सलाम जब खुदा से खिताब करते हैं तो उसमें ख़ास तवाज़ो है, इनकिसारी है, अपनी इस्मत कुबरा की मंजिल के बावजूद भी वह ऐसे खिताब करते हैं कि ज़लम तो नफ्सी, मैंने अपने नफ्स पर ज़ुल्म किया, व तजर्रअ तो बिजहली, माफ़ कीजिएगा मैं तर्जुमा कर रहा हूँ, इस्मत मुतलका की मंजिल पर है अली इब्न अबी तालिब। अली फ़कत खुद मासूम नहीं है, अली जिसकी जानिब निगाहें करम करते उसे इस्मत अता कर सकते हैं, उस मंजिल पर है अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम। लेकिन जब अल्लाह की बारगाह में मौजूद है तो वह तजर्रअ तो बिजहली, मैंने अपनी जहालत की वजह से जुरअत कर ली, व सकंतु इला कदीम ज़िक्र कर ली व मन निकल आई, और मैं सोच कर मुतमईन हो गया कि तेरा करम मुझ पर पहले से होता आया है, तो अपना करम ऐसे ही जारी वसारी रखेगा। اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصم اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء اللهم اغفر لي كل ذنب اذنبت وكل خطيئة اخطأتها। कभी फरमाए कि या सरी अर्रज़ा, अपने बंदों से जल्दी राज़ी हो जाने वाले, अग़फ़िर लिमन ला यमलिकु इल्ला दुआ फ़इन्नका फ़अलुल लिमा तशा, या मन इस्मुहु दवा व ज़िक्रुहु शिफ़ा व ताअतुहु गना, इरहम अर्रासुम अलैहि रजा, परवरदिगार तू उस पर रहम कर जिसके पास तुझसे उम्मीद लगाने के अलावा कुछ है ही नहीं। जबकि अली की एक ज़र्बा सकलैन की इबादत से अफजल है, जिसकी एक ज़र्बा सकलैन की इबादत से अफजल है, वो अल्लाह सुब्हानहु व तआला से ऐसे खिताब करें कि परवरदिगार अली के पास तो तुझसे उम्मीद लगाने के अलावा कुछ है ही नहीं। इरहमर रास माल हिर रजा, जिसका सारा कैपिटल, रास माल कहते हैं कैपिटल, जिसके पास सारी पूंजी, उसके बाद जो कुछ है वो बस तुझसे उम्मीद है, बस सलाहुल बुका, और जिसके पास अगर कोई हथियार है तो फकत रोना है, या साबिगन निअम या दाफ़िअन निकम या नूरल मुस्तवशीन फ़ी ज़ुलम या आलिमल्ला युअल्लम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वफ़अल बीमा अंता अहलो व
صلی اللہ علیہ رسول ولائمۃ المیامین من علیہ وسلم تسلیما کثیرا. اہل بیت السلام جب خدا سے کلام کریں, امام ابو خالد دعائے کمیل کے جملے پڑھیں, ورنہ دعائے عرفہ میں بھی اسی انداز سے خطاب ہے. اب عبداللہ حسین علیہ السلام جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے خطاب کریں کہ پروردگار جس کے مساوی بھی, یعنی آسان لفظوں میں کہوں تو جس کے سیئات, بلکہ یعنی مجھے, میں بار بار ہچکچا رہا ہوں ترجمہ کرنے میں, کیونکہ امام حسین علیہ السلام عصمت کبریٰ کی منزل ہے. میں نے عرض کیا ہے, اسی فقیر کا جملہ ہے کہ حسین فقط خود علیہ السلام نہیں ہے, حسین علیہ السلام بناتا ہے, حور کو علیہ السلام بنایا ہے امام حسین علیہ السلام. برائے عظمت سید الشہداء بلند تر صلوات. اس سے محترم یونس بھائی یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ایک قدم اور آگے آ جائیں تو وہاں تک مومن, ایک ایک قدم اگر آپ اٹھ کے آ جائیں گے تو اچھا لگے گا. محمد آل محمد بلند تر صلوات. اللہم صل علی, بی بی آپ لوگوں کو شاد و آباد رکھے بھائی, بڑی مہربانی. مولا خوش رکھو. محمد آل محمد صلوات. اب عبداللہ حسین علیہ السلام اس دعائے عرفہ میں کہ جو اپنی عرفان کی ان بلندیوں پر فرمائے کہ پروردگار جس کے حسنات بھی سیئات جیسے ہوں تو اس کے سیئات کیسے ہوں گے, کیا جب جملہ ہے, اس کو ذرا غور کریں. یعنی میں اپنے لیے کہہ رہا ہوں, نماز پڑھی توفیق ہوئی اللہ کا شکر ہے, یہ ایک حسنہ انجام پایا. امام کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ واقعا حسنہ ہے یا جس کیفیت میں انجام پانا چاہیے تھا چونکہ اس کیفیت میں انجام نہیں ہو سکا تو درحقیقت یہ تو سیئہ ہے. جس کے حسنات بھی سیئات جیسے ہوں تو اس کے سیئات کیسے ہوں گے. اللہ اکبر. یا سید الساجدین علیہ السلام ارشاد فرمائے مناجات توبہ میں, مناجات الطائبین میں ارشاد فرمائے کہ البستنی الخطایا ثوب مذلتی وجللنی تبعت منک لباس مسکنتی. یہ میں اپنے لیے ترجمہ کر رہا ہوں, پروردگار میری خطاؤں نے مجھے ذلت کا لباس پہنا دیا ہے. اہل البیت علیہ السلام جب خدا سے گفتگو کریں تو اس کمال تواضع انکساری خضوع و خشوع کے ساتھ ہے کہ اپنے آپ کو ہیچ اور کچھ نہ سمجھتے ہوئے اس رب جلیل کی بارگاہ میں مخاطب ہے. لیکن جب اللہ ان کے بارے میں گفتگو کرے تو کہتا ہے, بہت توجہ کرنا, انی ما خلقت سما مبنیا شمس مبنیا فلقا یدو, میں نے تو کچھ خلقی نہیں کیا, نہ آسمان کو بنایا نہ زمین کو بچھایا, نہ سورج اور چاند کو روشن کیا, نہ کشتیوں کو چلایا, نہ سمندروں کو بہایا, الا فی محبت ہؤلاء الخمسہ الذین هم کا قلب کے ساتھ. یہ آپ کو ایک لطیف تعلق سمجھ میں آ رہا ہے اللہ اور اہل بیت کا. اس خاطر ہے کہ شب جمعہ دعائے کمیل کی بھی تاکید ہے, اور ہمارے بزرگوں نے بہت زیادہ تاکید کی کہ حدیث کسا بھی ساتھ میں پڑھو, تو حدیث کسا اور دعائے کمیل کا ایسا حسین امتزاج ہے. دعائے کمیل میں اہل بیت نے سمجھایا ہے کہ اللہ کیا ہے, حدیث کسا میں اللہ نے سمجھایا ہے کہ اہل بیت کیا ہے. حدیث کے سامنے اللہ سمجھا رہا ہے کہ دیکھو یہ تو مجھے ایسے خطاب کر رہے ہیں لیکن میں تمہیں بتا رہا ہوں کہ ان کی عظمت کیا ہے. میں تمہیں سمجھا رہا ہوں کہ یہ تو سورج و چاند اور شجر و حجر و سمر اور زمین و آسمان کچھ بھی نہ ہوتا, نہ کریں نہ کریں, حتی نہ ملائکہ ہوتے نہ کوئی اور نبی ہوتا اگر یہ نبی ہے اس کی آل نہ ہوتا, کچھ بھی نہ ہوتا. تو یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سمجھایا. اور پھر جب فرمایا کہ میں نے کچھ بھی نہیں خلق کیا مگر یہ کہ ان پانچ کی محبت میں جو کسا کے نیچے, مجھے ایک موضوع تک جانا ہے جو اس چادر کے نیچے, یا رب ومن تحت الکسا, پروردگار چادر میں کون ہے, یہ کون پوچھ رہے ہیں, جبرائیل پوچھ رہے ہیں. تو اے جبرائیل امین, یہ کوئی پہلی مرتبہ ہے کہ آپ اس گھر پہ آ رہے ہیں؟ 9 ہجری کا واقعہ ہے, آیت تطہیر کا واقعہ 9 ہجری کا ہے, یعنی 13 سال مکہ کے اور 9 سال مدینہ کے, یعنی قرآن کو نازل ہوتے ہوتے 22 سال گزر چکے ہیں. 22 سال قرآن کو نازل ہوتے ہوئے 22 سال سے جبریل آ رہے ہیں در محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم. جبریل بھائی آپ کے ایک بہت قدیمی دوست ہو 20-25 سال کے, ایک دن پہنچے دروازے پر, کہتے ہیں یار آپ کون ہیں, یہ کون ہے, یہ کون ہے,
आप कहेंगे मेरे भाई 25 साल से तुम मुझे जानते हो, अहद में अली के लिए जुल्फिकार ला चुके हैं, लापता इल्ला अली ला साहिब इल्ला जुल्फिकार हसनैन करीमैन का झूला झूला चुके हैं, सैयद सलाम अलैहा की खिदमत के लिए आ चुके हैं, रसूलुल्लाह के पास सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 22 साल से वही लेकर आ रहे हैं। परवरदिगार ये चादर में कौन है? अब मुझे नहीं मालूम इस सवाल की कितनी मसलहत है और इसमें कितनी हिकमत है। गोया जिब्रील अल्लाह सुब्हानहू व तआला से पूछना चाह रहे हैं कि परवरदिगार इस चादर में मैं आया हूं अलग अलग सबकी खिदमत करने के लिए, ये अब एक साथ नूर है, इस चादर में चार सैयद हैं, एक सैयदा है, इन सैयद से मुराद मेरे आज के आज जो सैयद है वो भी बड़े काबिल एहतराम है, लेकिन ये जो सैयद है एक तो सैयदुल अंबिया है, एक सैयदुल औलिया है, दो सैयदा शबाब अहले जन्नत है और एक सैयदतुन निसाए आलमीन है। बहुत गौर रखिएगा, इस चादर में चार सैयद हैं जिन्हें अल्लाह ने सैयद बनाया है और एक सैयदा है सैयदतुन निसाए आलमीन। वह जिब्रील ये पूछना चाहते हैं परवरदिगार जब ये एक साथ जमा है, चार सैयद हैं एक सैयदा है, या रब्बे वमन तहतल के साथ इस चादर में है कौन? तो परवरदिगार तू ये बता जब एक साथ ही होते हैं तो तारुफ किसी सैयद के जरिए से करवाता या सैयदा के जरिए से करवाता? अल्लाह ने कहा फातिमा तो वा अबूहा वा बालुहा, मिलके सलावत भेजे खानवादे ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो फातिमा फातिमा के बाबा फातिमा के शौहर फातिमा के बच्चे। अरे सैयद सलाम लगाए नाम से बात शुरू, मुझे जाना है मंजिल तक। परवरदिगार ये तारुफ इस तरह से क्यों है? कहा इसलिए कि नबी मुकर्रम के बाद बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो अपने आप को कहेंगे हम भी अहले बैत में से, हम भी अहले बैत में से। अच्छा आपका ध्यान उस तक की तरफ जा रहा हूँ, मैं तो हुजूर के चचाओं की बात कर रहा हूँ, हुजूर के चचा वो भी अपने आप को आके कहने लगे थे, बस खुद जो बनी अब्बास का सिलसिला है पूरा वो अपने आप को कहते थे कि हमारी भी तो रिश्तेदारी है रसूलुल्लाह से, हम भी अहले बैत हैं। हारून रशीद मामून रशीद के वाकयात में मिलता है ये कि वो भी क्लेम करने लगे थे। तो रसूलुल्लाह के बाद बहुत से ऐसे होंगे कि जो क्लेम करेंगे कि हम भी अहले बैत में, हम भी रसूल के रिश्तेदार हैं। अल्लाह ने कहा फातिमा तो अबूहा व बालुहा व बनुहा, बहुत तवज्जो कीजिएगा, अल्लाह ने अपने इस मिजाज के जरिए से समझाया है कि देखो अहले बैत फकत रसूल के रिश्तेदारों को नहीं कहते, अहले बैत रसूल के साथ बतूल के रिश्तेदार कह दिया मैंने तो ये फातिमा है, फातिमा के बाबा है, फातिमा के शौहर है, फातिमा के बच्चे हैं, खाली रसूल के रिश्तेदार का तलाश करो, ये बताओ बतूल के रिश्तेदार कौन है? मिल के सलाम देते नाम है बतूल सही सलामतुल्लाह व सलाम अलैहि। बेटा मुझे कह तो रहे हैं आगे आने के लिए, लेकिन जगह है तो आ जाए, पैक हो गया है थोड़ा सा। अब ये आयत नाजिल हुई इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिसालतहु व युतहिरकुम तत्हीरा, जब ये आयत नाजिल हुई अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अच्छा ये आयत फरीकैन ने लिखा है इसको, हज़रत उम्मे सलमा से रिवायत है, जनाब आयशा से भी रिवायत है, खुद हज़रत सैयदतुन निसा आलमीन बीबी पाक फातिमा ज़हरा सलाम अलैहा से रिवायत है, जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी ने रिवायत की है। बहरहाल ये वाक़या कहीं हुआ हो, जनाब उम्मे सलमा के घर हुआ हो, बीबी फातिमा सलाम अलैहा के घर हुआ हो, लेकिन ये तय है कि चादर में फकत पंजतन थे, इसमें कोई अलग से इख्तलाफ नहीं है कि चादर में कौन था। तो हुजूर ने फरमाया कि चादर में जो है ये है मेरे अहले बैत, और हुजूर मुकर्रम उस दर पर आते नहीं। आपको मालूम है एक मरतबा इमाम बाकर अलैहिस्सलाम ने देखा कि एक साहबी है कि जो नमाज पढ़े किसी जगह पर रियाजुल जन्ना में, इमाम ने कहा कि अल्लाह के अगर तुझ पर खास करम ना होता तो तू यहाँ ना पहुंचा होता। उसने कहा वाला ये कौन सा मकाम है? कहीं वो मकाम है जहाँ रसूल अल्लाह नमाज शब पढ़ा करते थे और यहाँ से खड़े होकर सैयदा सलाम अलैहा के दर पे देखते थे, अस्सलाम वालेकुम या अलवाई जिन्हें तो तुझे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस मकाम तक पहुँचाया है। अब एक सवाल
इस आयत पे मैं थोड़ी सी गुफ्तगू करना चाह रहा हूँ, उसमें कुछ मतलब है जो पेश करना चाह रहा हूँ। ये सूरह अहज़ाब की आयत है, आयत अथीर है, हज़ारों मरतबा सुनी हुई आयत है, लेकिन इसमें ज़ाहिर है कि कुरान में बार बार गौर करने की ज़रूरत है। जब फरमाया कि इन्नमा युरीदुल्लाह, इन्नमा हसर है, सिंपल बस और बस, यह इन्नमा बस और बस। ये जो चादर से काम था ना, अल्लाह ने नमा से लिया हुआ है। क्या कहने बस और बस। अच्छा, अब इन्नमा का ताल्लुक है किस लफ्ज के साथ? मैं आपसे कहता हूं कि मैं आपके घर आऊंगा और चाय पीऊंगा और उस पे मैं इन्नमा लगा देता हूं। अब ये जो इन्नमा है, इसका ताल्लुक मेरी किस बात से? बस और बस, आपके घर आऊंगा और चाय पीऊंगा, ये भी हो सकता है। आपके घर आऊंगा बस और बस चाय पीऊंगा, ये भी हो सकता है। अगर इन्नमा शुरू में लगा हुआ है तो इन्नमा का मुताल्लक क्या है? इस पे उलमा ने गुफ्तगू की है। इस इन्नमा का ताल्लुक अल्लाह से है, इस इन्नमा का ताल्लुक अनकुम से है, या इस इन्नमा का ताल्लुक मफूल से, अर्रिज से है? तीनों के अलग अलग तर्जुमे। लुत्फ की बात है कि तीनों में फजीलत है अहले बैत। और इस बात से मैं आगे बढ़ूंगा, इन्नमा युरीदुल्लाह, बस और बस अल्लाह का इरादा है। अल्लाह बस और बस अल्लाह का इरादा, इस इन्नमा का ताल्लुक अल्लाह से अगर है तो बस और बस अल्लाह का इरादा है। तो अजीजों, अल्लाह ये समझाना चाह रहा है, अगर इन्नमा का ताल्लुक अल्लाह से है, इसका मतलब है कि चाहे सारी कायनात, दुनिया का हर इंसान, वो कुछ कहता रहे अहले बैत के बारे में, जंगों में सामने आता रहे, बस अल्लाह का इरादा तो ये है। बस अल्लाह का इरादा तो ये। अच्छा, जब अल्लाह का इरादा है तो अल्लाह का इरादा इन्नमा अमरुहु इज़ा अरादा शैयन यकूल लहु कुन फयकून। सारी कायनात मुखालिफ होती रहे, सारी कायनात मुखालिफ होती रहे, अल्लाह का इरादा है। अच्छा, जब अल्लाह का इरादा है, अल्लाह सुभान व तआला अगर किसी का इरादा कर ले दुआ यस्तशीर में, ये हमारे आपके समझने की बात है। इमाम ने फरमाया दुआ यस्तशीर में कि अल्लाहुम्मा, परवरदिगार मैं गवाही देता हूँ, अशहदु बिअन्नक अंतल्लाह ला वाज़िअ लिमा रफ़अ्त वला राफ़िअ लिमा वज़अ्त वला मुइज़्ज़ लिमन अज़ललत वला मुज़िल्ल लिमन अअ'ज़ज़्त वला मानिअ लिमा अ'तैत वला मुअ्ति लिमा मना'त। ये तीन जुमले हमेशा अपनी ज़िंदगी में फॉर एवर याद रखिएगा, आपकी ज़िंदगी बड़ी सुकून से गुजरेगी। आप कभी किसी स्ट्रेस में, किसी परेशानी में, कहीं पे आपके ऊपर यलगार है कुछ और, आप टेंशन में, फैमिली लाइफ के मामलात में, डिवोर्स के करीब अल्लाह ना करे कोई ज़िंदगी पहुंची हुई है, बच्चे के लिए कोई मुश्किल आते हैं, कभी बच्चा अब नॉर्मल हो जाता है, कभी बाप औलाद में नहीं बन रही होती, कभी भाई भाई में नहीं बन रही होती, कभी फाइनेंशियल आप क्राइसिस में, कुछ भी है, आपने अपनी एफर्ट करनी है। देखें, वो तो अपने मकाम पर खुद है, अल्लाह ताला ने खुद कहा है कि फ़ैज़ा क़ुज़ियत सलाह फ़न तशरू फ़िल अर्ज़, नमाज पढ़ लो, ज़मीन में फैलो, मेहनत करो। तवक्कुल का मतलब ये नहीं है कि हम हाथ पे हाथ रख के बैठेंगे, तवक्कुल का मतलब सादा अल्फाज में समझाऊं आपको, यानी तुम अपनी बंदगी पूरी करो, खुदाई को अल्लाह पे छोड़ो। वाह वाह वाह, क्या कह रहे हैं, पूरी बंदगी करो, पूरी एफर्ट करो, खुदाई अल्लाह पे छोड़ो, तवक्कुल रखो उसके ऊपर। तो दुआ यस्तशीर में अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने क्या फरमाया, अल्लाह की हुज्जत ने क्या फरमाया अल्लाह के बारे में, परवरदिगार मैं गवाही देता हूँ कि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, क्यों? इसलिए कि मैं गवाही देता हूँ कि ला राफ़िअ लिमा वज़अ्त वला वाज़िअ लिमा रफ़अ्त, परवरदिगार जिसे तू उठाना चाहे उसे कोई गिरा नहीं सकता। सुभान अल्लाह, वाह वाह, ये दुआ इस चीज़ में हमें समझाया गया, जिसे तू गिराना चाहे उसे कोई उठा नहीं सकता, जिससे तू रोकना चाहे उसे कोई दे नहीं सकता, जिसे तू देना चाहे उसे कोई रोक नहीं सकता, जिसे तू अजीज करना चाहे उसे कोई जलील कर नहीं सकता, जिसे तू जलील करना चाहे उसे कोई अजीज कर नहीं सकता। ये दुआ इस चीज़ के जुमले, इसको अपने वजूद से बांध ले, मैं अपनी पूरी एफर्ट करूंगा, पूरी कोशिश करूंगा, चाहे मैं किसी भी मसले में अपने फाइनेंसिस के लिए, अपने फैमिली मामलात को बेहतर बनाने के लिए, अपनी इस्लाह के लिए, लेकिन फिर जो अल्लाह अगर उठाना चाहे कोई गिरा नहीं सकेगा, अल्लाह जिसको गिराना चाहेगा उसको उठा नहीं सकेगा, ये अल्लाह का निजाम है। बस अल्लाह का इरादा समझ में आ रहा है, अल्लाह का इरादा यह है कि इनको पाक रखे ऐसे के जैसे पाक रखे, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
देखिए हजारों मरतबा की सुनी आयत है, लेकिन इसमें कितनी बारीकियां हैं और कितनी लताफतें। कुरान करीम का एक एक लफ्ज नहीं, यकीन फरमाइएगा, एक एक हर्फ, एक एक हरकत। तनवीन क्यों है? तनवीन अगर ना हो तो फकत अलिफ लाम क्यों है, जबर क्यों है? इतनी लताफतें और इतनी बारीकियां हैं। बहरहाल मैं क्या आपने आपके लिए और आप जाहिर है आप इस बात को पहले ही समझते हैं, तो मुझे इस पे वक्त लगाने की मजीद जरूरत नहीं, मैं आगे बढ़ रहा हूँ। युताहिरकुम तथीरा, अल्लाह का बस इरादा ये कि आपको पाक रखे। इसमें भी एक गुफ्तगु है, अरब वर्ल्ड में तो शायद इतनी नहीं है, लेकिन उर्दू वर्ल्ड में कि युताहिरकुम, क्योंकि बाबे तफील है तो पाक करे, पाक रखे। मैं उस तरफ अब जाऊँगा तो, क्योंकि सूरह मायदा में अगर आप ये कहना चाह रहे हैं कि पाक नऊज़ुबिल्लाह करे, जिससे कुछ और मतलब लेना चाह रहे हैं, हज़रत इब्राहिम हज़रत इस्माइल ने अल्लाह के घर को बनाया, अल्लाह ने कहा वह अहदना, हमने अहद लिया इब्राहिम और इस्माइल से, अंता हेरा बैती, जो ताहेरा का तर्जमा है वही युताहेरा का है, सुभान अल्लाह, उसी उसी फॉर्मेशन के साथ है कि तुम मेरे घर को पाक करो या पाक रखो। पाक करो से मुराद अगर आपकी यह है कि नऊज़ुबिल्लाह पहले पाक नहीं था तो ये कैसा घर बनाया था इब्राहिम और इस्माइल ने? ये अल्लाह ने अपने बैत के लिए आयत नाजिल की है, बैती, अंताहिरा बैती, काज बात पहुंच सके। बस जो बैत की तहारत का मैं आ रहा हूं वही अहले बैत, नमा का ताल्लुक अल्लाह से। एक तर्जुमा का यह कि इस नमा का ताल्लुक अहले बैत से, यानी बस और बस अल्लाह का इरादा अहले बैत के लिए, बस अहले बैत के लिए, यानी किसी और की गारंटी नहीं है। पहला तर्जुमा यह कि बस अल्लाह का इरादा है, चाहे कोई और इरादा करे ना करे। दूसरे तर्जुमे है कि अल्लाह का इरादा है कि बस अहले बैत को ऐसी तहारत अदा करे जो तहारत का हक है। इस इन्नमा का ताल्लुक अल्लाह से या अहले बैत से, दोनों तर्जुमा अपने मकाम पर है। बस अहले बैत को पाक करे रखे, यानी बाकी कोई कितना ही बड़ा बन जाए, चाहे कहीं पर भी दफन हो, चाहे कितना ही टाइटल लगा ले अपने साथ, चाहे किसी का रिश्तेदार क्यों ना हो, किसी से कोई ताल्लुक जोड़ ले अपना, अल्लाह का इरादा किसी के बारे में नहीं है, इरादा सिर्फ इनके बारे में। हुज़ूर ने फरमाया इन्नी तारिकुम फीकुम मुस्तक़लैन, मैं तुम्हारे से मैं दो गिराकर चीजें छोड़ के जा रहा हूँ। तो सोशल मीडिया से सब समझ में आ रहा है ना कि भाई सही मुस्लिम में हदीस मौजूद है, और मौलाना अज़हर हसन ज़हरी साहब के बकौल जो सही मुस्लिम को ना माने वो सही मुस्लिम कैसे हो सकता है, जो सही मुस्लिम ही को ना माने वो फिर कैसा सही मुस्लिम हो सकता है। वहां ये हदीस इस तरह से लिखी हुई है कि मैं तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़ के जा रहा हूं, एक अल्लाह की किताब, दूसरी मेरी इत्रत। देखें इसका मतलब है हर लफ्ज में इतनी गहराई है। हुजूर कह रहे हैं कुछ लोगों से, यानी उस वक्त असहाब से, कि मैं तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़ के जा रहा हूं, यानी तुम और हो, तुमको छोड़ के जा रहा हूं, वरना माना नहीं रखता कि हुजूर उनको कहेंगे, वरना माना ही नहीं रखता। तुम और हो, मैं तुम्हें इनकी तुम्हारे मैं इनको छोड़ के जा रहा हूं। उसके बाद अच्छा मैं गुफ्तगू कर रहा हूं आपसे, मैं गुफ्तगू कर रहा हूं आपसे, और मैं आपसे गुफ्तगू करते करते अचानक मैं किसी थर्ड पर्सन के बारे में बात करने लगा। ये बिल्कुल ये कैफियत है यहां पर, इन्नी तारिकुम फीकुम, फीकुम यानी तुम, मुस्तकलैन, दो भारी चीज़ें, किताब अल्लाह वही तरती अहले बैत, मा इन तमस्सक तुम बेहमा, अगर तुम इनसे मुतमस्सिक रहोगे हरगिज गुमराह नहीं होगे। फा इन्नहुमा, अब हुजूर उनसे नहीं बात कर रहे, बस ये दोनों किताब और इतरत हरगिज जुदा नहीं होंगे, यहां तक कि मेरे पास हौज़े कौसर पे पहुंचेंगे एक साथ। यानी हुजूर तुम्हारी गारंटी नहीं है तो पहुंचोगे, तुम्हें इनसे मुतमस्सिक रहना है, तुम्हारी जमानत नहीं ले रहा मैं कि तुम पहुंचोगे या नहीं पहुंचोगे,
तुम इनके साथ रहोगे तो पहुंचोगे। बेशक, क्या कहें, क्योंकि जमानत इनकी है, ये पहुंचेंगे। इनकी जमानत दे रहोगे, ये पहुंचेंगे। तो अल्लाह कह रहा था बस और बस अहले बैत के लिए। एक इन्नमा का ताल्लुक बाज ने कहा मफ़ऊल के साथ है, युताहिरकुम। अच्छा, इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिबा अन्कुम रिज़्सा अहलल बैत व युताहिरकुम। तो ये अल्लाह ने दूर रखा, इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिबा अन्कुम रिज़्सा, रिज़्स को दूर रखा। रिज़्स मफ़ऊल है जिसको दूर रखा गया है। इन्नमा का ताल्लुक रिज़्स के साथ है, तो तर्जुमा क्या बनेगा? अल्लाह का इरादा है कि अहले बैत से बस और बस रिज़्स को दूर रखे। अल्लाह अकबर, क्या कहने, क्या कहने, वाह। अब आप ये ना पूछा करेंगे फला क्यों नहीं आता है, बस और बस रिज़्स को दूर रखता है, जिसमें जितनी जरूरत अदालत हो वो झुक जाएगा तेरे अली के तारे तारे वाले सलाम पर। आपको सैल्यूट पेश करता हूँ इस तरबियत पर जो आप कर रहे हैं, मुसलसल मजलिस के दौरान कर रहे हैं जो आप तरबियत, इसलिए कि बे मौका और बे सबब अगर नारा हैदरी तो खैर हर मौके पर या अली कहने का दिल करता है, लेकिन अगर उस शान के साथ हो कि जहाँ उसका मौका है, तो जो आप तरबियत कर रहे हैं बच्चों की, क्योंकि इस मौके पर आपने इस पूरे वजूद के साथ, पूरे शऊर के साथ कहना है या अली, इसका फल आपकी नस्लें देखेंगे और ये बच्चे इंशाल्लाह आगे देखेंगे। तो अल्लाह का इरादा है के अहले बैत आपसे बस और बस रिज़्स को दूर रखे, बाकी सब आएंगे आपके पास, वाह, सिर्फ रिज़्स दूर रहेगा। ये इन्नमा का मतलब समझ आ गया। अब है इन्नमा युरीदुल्लाह, अल्लाह का इरादा है। ये इरादा कौन सा है? अल्लाह के तो कई किस्म के इरादे हैं। इरादा तशरी भी है, इरादा तकवीनी भी है। इरादा तशरी का क्या मतलब होता है? जिसका, जिस इरादे का ताल्लुक शरीयत से है, जिसका ताल्लुक मुकल्लफ के अमल से, अल्लाह के अमल से नहीं। मैं मिसाल दूं, अल्लाह की चाहत है या नहीं कि आज सब नमाजें मगरिब और इशा पढ़ें उसका हर बंदा? अल्लाह की चाहत है या नहीं कि कल सुबह हर बंदा उसका नमाज फजर पढ़े? चाहत इरादे को कहते हैं। सब पढ़ेंगे क्या? नहीं, बाज नहीं पढ़ेंगे। मैं आपकी बात नहीं कर रहा, मैं तो तमाम इंसानों की बात कर रहा हूं। बाज नहीं पढ़ेंगे। अल्लाह का इरादा है कि तुम पढ़ो, लेकिन ये इरादा तशरीई है, तकवीनी नहीं है। इसका ताल्लुक मुकल्लफ के अमल से। और अल्लाह का इरादा यह है कि कल सूरज तुलू होगा, इसका ताल्लुक शरीयत से नहीं है, निजामे कायनात से। यह इरादा तकवीनिया, इरादा तकवीनिया का ताल्लुक इंसान के अमल से नहीं होता। इन्नमा युरीदुल्लाह, अल्लाह ने तशरीही इरादा नहीं किया, तकवीना ने इरादा किया है। तकवीना अल्लाह का इरादा, यानी ये जो फजीलत है ये इक्तिसाबी नहीं है कि मैं हासिल कर लूंगा अमल करके। भाई मैं नमाज फजर पढ़ने की फजीलत हासिल कर सकता हूँ क्योंकि अल्लाह का इरादा तशरीई है, तकवीनी नहीं है यहाँ पर, लेकिन मैं उस कमाल तहारत की मंजिल को हासिल कर ही नहीं सकता, इसलिए अल्लाह का इरादा वहां तकवीनी है। इसका ताल्लुक मुकल्लफ के अमल से नहीं है, अल्लाह के खालिस इरादे से। वरना अल्लाह सुभान व तआला का इरादा है कि हर एक तहारत को हासिल करे, लेकिन तशरीई इरादा है। खुद लियुताहिरकुम लफ्ज मौजूद है सूरह मायदा की आयत नंबर 6 में कि जब तुम सफर में हो और तुम्हें पानी ना मिले, या तुम्हारा ताल्लुक कायम हो अपनी अजवाज के साथ और तुम्हारे पास पानी ना हो तो वजू के बदले तयम्मुम कर लो, और उसके बाद फिर ये फरमाया कि अगर वजू करना चाहते हो तो किस तरह से वजू करोगे, लियुताहिरकुम, ताकि तुम तहारत को हासिल करो। ये तशरीई इरादा है। हो सकता है कोई वजू ना करे,
इसका ताल्लुक मुकल्लफ के अमल से। बेशक सुभान अल्लाह, क्या कहने, क्या इस्तदलाल है, क्या क्या। लेकिन इन्नमा अमरुहु इज़ा अरादा शैना यकूल लहु कुन फयकून। अब यहाँ किसी मुकल्लफ की बात नहीं है, जब अल्लाह इरादा तकमीनी कर दे सूरत ने निकलना ही निकलना है, मुकल्लफ के अमल से ताल्लुक नहीं है। बस जिसके पास अल्लाह के इरादे तकवीनिया का इख्तियार है ना, वो चाहे तो वापस पलटा देगा उसे। वो पलटाएगा क्योंकि वो इरादे तकवीनिया का हामिल है अल्लाह के एजेंट से। अरे नहीं समझ में आ रही बात, तुम लेकर आओगे जिंदा इरादे तकवीनिया में नमाज पढ़ाएगा हो जाएगा मौला। سبحان الله سيد الوسيين كل ايمان اسد الله علي ابن ابي طالب بلند سلام الله صل على محمد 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 واہ فدری یاری گفتگو بہت زیادہ طولانی نہیں آج ویکینڈ بھی مجھے اندازہ ہو سکتا ہے ऑलरेडी दो तीन مجالس کر کے تشریف لا رہے ہوں گے تو بہرحال عبادت ہو چکی ہے ایک اس میں और बड़ा अहम सवाल और उसका पहलू है वो ये कि आए तथीर जिस जगह पे मौजूद है वहाँ तो अजवाज रसूल की गुफ्तगू हो रही है और है भी ऐसे ही। आए तथीर का रेफरेंस याद रखना बड़ा आसान है, 33:33 33वां सूरा 33वीं आयत। तो ये जो 33:33 है, ये जो 33वीं आयत है, ये भी आए तथीर, ऐसा नहीं कि 33वीं आयत शुरू इन्नमा युरीदुल्लाह से हो रही है, एक पोर्शन है ये। और आयत नंबर 28 से आप देखें तो आप तो हमेशा ये कहते हैं कि भाई सियाक में जो बात हो रही है, जिस कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है, वो तो अज़वाजे रसूल के लिए, तो फिर आप इनको क्यों महसूस कर रहे हैं जितने पाक से। अच्छा ये बात जहन में रखिएगा, मौलाना साहब तशरीफ लाइएगा, मौलाना सर मिर्ज़ा साहब तशरीफ ला रहे हैं, एक मिलकर सलावत दे दो मोहम्मद अली मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्लास सब इजाजत है, शुक्रिया। अल्लाहुम्मा सल्ल अला मुहम्मद व आला मुहम्मद। तो ये तो गुफ्तगु अज़वाज रसूल के बारे में हो रही है। अच्छा ये कोई नहीं कहता कि पंजतन इसमें शामिल नहीं है, ये किसी का नज़रिया नहीं है कि पंजतन नहीं है, फ़कत अज़वाज रसूल शामिल है। नज़रिया ये है कि पंजतन तो है ही लेकिन अज़वाज रसूल भी है, इसलिए कि उस कॉन्टेक्स्ट में गुफ्तगु हो रही है। या अय्युहन नबी, अच्छा ये बात भी याद रखिएगा, ये जो इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबअन्कुम रिसालतल बैत वयुतहिरकुम तत्वीरा, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, आयत है ये मकाम मदह में ना, मकाम तारीफ में ना, मकाम मदाह में। मौलाना साहब ये क्या बात हो गई, तो वाज़े नहीं, मुझे इसे काम लेना है आगे। मकाम मदाह में है जबी तो आप औरों को शामिल करना चाह रहे हैं इसमें। मकाम मदाह में ना होती तो फिर तो आपकी ये ख्वाहिश ना होती कि सब इसमें शामिल हो जाए। मकाम मदाह में ये जहन में रखिएगा। अब जरा टोन मुलाहिज़ा फरमाइए, फकत तर्जुमा और कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, कहीं से कोई तफसीर नहीं। या अय्युहन नबी, ए नबी, कुल अज़वाजे का, आप कह दीजिए अपनी अज़वाज से, इन कुंतुन्ना तुरिदन अल हयात दुनिया, अगर ये चाहती हैं दुनिया की जिंदगी, वज़ीनता और दुनिया की जिंदगी की जीनत, फ़तअलैना, तो ये तशरीफ़ ले आए, उमत्तेकुन्ना, हम इन पर अच्छी तरह से आपको कहेंगे कि आप इन पर खर्च भी करें, व उसर्रिहकुन्ना सराहन जमीला, और बहुत अच्छी तरीके से इन्हें रुख़सत कर दें। देखें जो तलाक का मामला, मौजू ये नहीं है, मौजू ये नहीं है, इस पर मैं गुफ्तगू अल्हम्दुलिल्लाह फकीर मैं कर सकता हूँ। ये आम जिंदगी के मामलों में भी ऐसा ही है, निकाह के जब आदाब है ना, तो तलाक के भी आदाब है। ये बात बहुत समझने की ज़रूरत है जिस सोसाइटी में हम रह रहे हैं। मैं गुजरे साल इस पर कई मजालिस एक के बाद एक पढ़ चुका हूँ। निकाह करने के आदाब बतलाए जाते हैं, वमिन आयातिन खलकलकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनू इलैहा वजअल बैनकुम मवद्दतन वरहमा, हमने तुम्हारे दरमियान मवद्दत रहमत को करार दिया है, सेक्रीफाइस करें एक दूसरे के लिए, कॉम्प्रोमाइज़ करें, कंपैटिबिलिटी देखें, वगैरह वगैरह वगैरह। तलाक के आदाब कभी नहीं जिक्र होता, तलाक के अगरचे के सबसे मनफूर तरीन हलाल है लेकिन इसके आदाब है। जब एक दूसरे से सेपरेशन हो रही है ना, तो कम से कम उस हद तक ना जाए कि क़यामत में एक दूसरे के सामने शर्मिंदा हों कि हमने क्यों ह्यूमिलिएट किया था एक दूसरे को, पब्लिक फोरम पर, कहीं दोस्तों के दरमियान, कम्युनिटी के दरमियान। ये इजाज़त नहीं है शरण।
अरे शरण तो इस बात की भी इजाजत नहीं है कि वो मामलात के जो हो चुके हैं पर्दे में उन्हें डिस्क्लोज किया जाए, सिवाय इसके कि आप किसी से जेन्युइन मदद चाह रहे हैं अपने किसी मामले पर, या किसी से मशवरा करना चाह रहे हैं, मसलन किसी आलिम के पास आए या किसी अपने मुखलिस दोस्त के पास आए। ये वही मकाम है कि जहां पर गीबत करना जायज हो सकता है, तोहमत तो बिल्कुल ही जायज नहीं। शैतान इतना हावी होता है ना ऐसे मामलात में, और ये सिर्फ और सिर्फ ईगो है और गुस्सा है। गुस्सा इंसान को कहीं पे नहीं छोड़ता। इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, तलाक वगैरह तो छोड़ा है अल्हम्दुलिल्लाह, इंशाल्लाह आपके लिए जिंदगी के मामला अच्छे रहे, अल्लाह ताला अच्छा करे। अगर कभी गुस्सा तो लेकिन आ सकता है कभी भी, दोस्तों के मामला में, भाइयों के मामला में, कहीं आप गुस्से की कैफियत में, ला तग़ज़ी व अंतल ग़ज़बान, जनाब अमीर का कलाम है और जो इमामों का, जो सारे कलामों का इमाम है, आज आपको जो मोटिवेशनल स्पीकर हजारों डॉलर लेकर सुनाते हैं ना, वो अली जिब्न अबी तालिब ने फ्री आपको हम कदर ना करें या हम ना पढ़ें तो अलग बात है, हमारे पास मौजूद है खजाना। तकजीबान देखो, कभी भी फैसला करते हुए जब गुस्से के आलम में हो रुक जाना, स्टॉप। हम ये नहीं कहना चाह रहे कि आपके साथ ज्यादती नहीं हुई होगी, हुई होगी, हो सकता है, लेकिन आप गुस्से में है ना, तो आपने अगर मसलन 10 जुमले कहना है, आप गुस्से में शैतान हावी होकर आपसे 25 कहलवाएगा, बाकी 15 पर बाद में रिग्रेट होगा, लेकिन आपकी ईगो इतनी बड़ी आ जाएगी कि आप उसको बैक ऑफ नहीं कर सकेंगे। ना बोले गुस्से में, चुप हो जाए, बाद में जब आपका एंगर थोड़ा सा मैनेज हो जाए फिर आप बात करें, बात पहुंचाएं अपनी। मैं मस्तूरात से भी कह रहा हूं, अगर उन तक आवाज जा रही है, आपको अगर कोई तकलीफ है, कोई शिकायत है, आप गुस्से के आलम में, और अगर ये बढ़ता जाएगा, अगर ये बढ़ता जाएगा, अगर ये बढ़ता जाएगा, तो फिर इसका एंड कहां पर होगा? कितने हमारे सामने केसेस आते हैं, सेपरेशन हो गई। आप यकीन फरमाइएगा, दोनों चूंकि एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए उनकी अना होती है और शैतान सवार होता है, ह्यूमिलिएट करते हैं कोर्ट्स में, लॉयर्स दोनों तरफ से जेबें भरते हैं, फिर 90% केसेस में मैंने देखा है 6 महीने बाद दोनों रिग्रेट कर रहे होते हैं, यार ये गलत किया, लेकिन अब कुछ हो नहीं सकता, आप इतना कुछ कर चुके हैं, वहां पर नहीं हो सकता, ना करें गुस्से में। ये सारी बात कहां से निकली? ऐ रसूल, आप अपनी अजवाज से कहिए अगर तुम्हें दुनिया की जिंदगी चाहिए। देखें आप बोल जाए, खतीब को याद रखना पड़ता है कि तसलसल क्या है, एक सलवात का सहारा दें तो मैं आगे बढ़ता हूँ। आप अपनी अजवाज से कहिए कि अगर तुम्हें दुनिया की जिंदगी चाहिए, भाई रसूल के घर में दुनिया की जिंदगी तो है नहीं, तो अगर तुम्हें दुनियावी आसाइशें चाहिए, वजीनत, दुनिया की जीनतें चाहिए, फतेह अलैना, तशरीफ लाइए, उमत्तेकुन्ना, हम आप पर अच्छा खासा खर्च भी करेंगे, आपको अता करेंगे, वह उसर्रिहकुन्ना सराहन जमीला, खूबसूरती के साथ आपको रुखसत कर देंगे। मकामे मदाम है क्या ये तारीफ हो रही है? वह इन कुन्तुन्ना तुरिदनल्लाह व रसूलहु, और अगर आप अल्लाह उसके रसूल को चाहती हैं, दुनिया की जिंदगी नहीं, वह दारल आखिरा, आपका आखिरत पर ईमान है, फ़इन्नल्लाह अअद्द लिल्मुहसिनात मिनकुन्ना अजरन अज़ीमा, तो आप में से जो मिनकुन्ना, सबके लिए नहीं, मिनकुन्ना, वाह क्या कहने, ये तशरीफ़ फरमाए मौलाना सरबज़ी साहब, मिन मिने तबईज़िया, जो आप में से ये चाहें, सबके लिए नहीं कहा, अल्लाह रसूल और आखिरत का इरादा रखें तो उनके लिए बेहतरीन अजर अल्लाह ने अजर अजीम तैयार किया, सारा खोबा बेहतरीन अजर है। या निसा अन्नबी, पहली दो आयतें थी कि ए रसूल आप कहिए अपनी बीवियों से, उसके बाद अल्लाह बराह रास हम कलाम हो रहा है, अब हम कलाम कर रहे हैं, या निसा अन्नबी, ए नबी की औरतों, नबी की औरतें नबूवत की नहीं है ये, नबूवत की औरत देखने में देखो मुबाहला में बन गया था, जो रिसालत की गवाही बन गई, नबूवत की औरत और है, नबी की औरत और है, खातून जन्नत मुलंतर सैयद सलाम अल्लाह का तल्लुक फकत नबी से नहीं, नबूवत से,
نبی نہیں کھڑا ہو رہا, نبوت کھڑی ہو رہی ہے. صدیقہ طاہرہ راضیہ مرضیہ دختر سردار انبیاء زوج مولا کائنات مادر سرداران جنت سیدت النساء العالمین بی بی فاطمۃ الزہرا بلند صلوات اللہم صل علی محمد و آل محمد عجل فرجہم. یا نساء نبی, اے نبی کی عورتوں, میں یاتی من کنہ بفاحشت مبینت, مجھ پہ نہیں کاٹنا ایف آئی آر, قرآن ہے. اے نبی کی عورتوں, میں یاتی من کنہ بفاحشت مبینت, اگر تم میں سے کوئی ایک کھلی ہوئی, میں بہت احتیاط سے ترجمہ کر رہا ہوں, بہت کوئی کھلی ہوئی غلطی لے کر آئے, یضاعف لہ العذاب ضعفین, ہم ڈبل دیں گے عذاب, کیونکہ آپ کا عہدہ ہے. تو اس عہدے کی اگر رعایت نہیں کی تو عذاب. ایک مرتبہ ایک شخص روزہ نہیں رکھتا, یہ دفعہ حکومت اسلامی ہے, مولا کی حکومت ہے, وہ روزہ نہیں رکھ رہا اور باہر آ کر تمسخر بھی اڑا رہا رمضان کا, باہر آ کے کھا رہا ہے بغیر کسی شرعی عذر کے, تو آپ کی نسبت ہے رسول اللہ سے. تو اگر آپ نے کھلی ہوئی غلطی کی, دیکھیں یہ اللہ تعالیٰ نے کیا اس لفظ سے سمجھایا ہے کہ معصومہ نہیں آپ. اگر معصومہ ہوتی تو یہ لفظ نہ استعمال ہوتا. ہاں, اس کے باوجود بھی وہ غلطی جو آپ سے گھر کے اندر ہو جائے, ہم اس کے لیے نہیں کہہ رہے. بے فاحشہ دن مبینہ دن, جو کھلے میدان میں غلطی ہو. سبحان اللہ, جو سب کے سامنے غلطی ہے. اچھا, ایک تو ہے فاحشہ کا مطلب ظاہر ہے کہ ایک بہت اور منفی معنی میں, لیکن یہاں پر مراد یہ ہے کہ ایک اوپن بلنڈر. یضاعف لہ العذاب, ہم ایک عذاب نہیں دیں گے, دو عذاب دیں گے. ضعفین, وکان ذلک علی اللہ یسیرا, آپ یہ نہیں سمجھیے گا کہ آپ نبی کی بیوی ہیں تو ہم آپ کو چھوڑ, یہ اللہ کے لیے بہت آسان ہے. اللہ تو اپنے نبی سے بات کرتا ہے, انی اعوذک ان تکون من الجاہلین, حضرت نوح علیہ السلام سے اللہ نے کہا, یہ دیکھو آپ اپنے بیٹے کے لیے کہہ رہے ہو نا کہ پروردگار یہ تو میرا اہل ہے, اس کو تو بچا لے. کہنا اولئی سمینا اہل, لیکن وہ عمل غیر صالح, یہ اہل نہیں ہے, بیٹا ہے اہل نہیں ہے. واہ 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 واہ, کیا کہہ رہے ہیں, اس لیے کہ اس کا عمل غیر صالح ہے. کبھی اس پہ گفتگو کروں گا کہ عمل غیر صالح ہے. ماشاءاللہ, اصل یہ ترجمہ بھی میں آپ خالی سمجھانے کے لیے کر رہا ہوں, ورنہ اس میں اور گہرائی ہے. عمل غیر صالح نہیں, اس کا وجود غیر صالح ہے, یہ مراد ہے. پورا وجود ہی عمل غیر صالح ہے. انہو عامل بعمل غیر صالح نہیں کہا, انہو عمل غیر صالح, پورا اس کا وجود عمل غیر صالح. کیوں؟ نوح علیہ السلام کے بیٹے نے کیا کوئی بھینس چرائی تھی, کوئی زمین قبضہ کر لی تھی؟ اچھا, مجھے کہیں سے تاریخ میں بتائیے, میں نے تو نہیں دیکھا کہ نوح کا بیٹا مثلا شراب پیتا ہو, زنا کرتا, کہیں نہیں لکھا ہوا ہے, تو بتلائیے. فقط اپنے زمانے کی حجت کا انکار کیا. اللہ کہتا ہے تمہارا پورا وجود عمل غیر صالح, کوئی عمل قبول نہیں. لوگ ہم سے کہتے ہیں یزید لعنت اللہ علیہ کے لے کے کچھ بھی تھا لیکن صحابی کا بیٹا تھا, اللہ نبی کے بیٹے کو چھوڑنے کو تیار نہیں, تو صحابی کے بیٹے کو. چلے, میں بہت زیادہ حاشیے میں نہ جاؤں ورنہ پھر بہت سارے ونڈوز کھل جاتے ہیں, اس کے بعد مجھے اس کو سنبھالنا بڑا مشکل ہوتا ہے ایک گھنٹے کے اندر. تو میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں, اللہ کہہ رہا ہے وکانا ذلک علی اللہ یسیرا, اللہ کے لیے بہت آسان ہے یہ. یعنی ہم تو اپنے نبی سے کہتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ یہ عمل غیر صالح ہے, اس کا پورا وجود عمل غیر صالح ہے, اور آپ مجھ سے وہ نہ پوچھیے جس کا آپ کو علم نہیں ہے. ان اعوذک ان تکون من الجاہلین, میں آپ کو نصیحت کرتا ہوں کہ جاہلوں میں سے نہیں ہو جائیے گا. اللہ تو خالق ہے ان کا, اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم آپ کے لیے ڈبل عذاب دیں گے, ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں. وَمَن يَقْنُتْ, اور اگر, دیکھیں اللہ کا ارادہ تکوینیہ ہے اہل بیت کے لیے, اگر ازواج شامل ہو تو اگر نہیں آئے گا یہاں پر, چوئس نہیں ہے اگر یہ کریں تو یہ کریں تو وہ. جہاں ارادہ تکوینیہ ہے ایسا نہیں ہو سکتا کہ سورج اگر یہ ہو تو نکلے گا, یہ ہو تو نہیں نکلے گا. اہل بیت السلام کے لیے ارادہ تکوینیہ ہے, وہاں پر اگر نہیں ہے, وہاں پر ایبسولوٹ انفیلیبلٹی ہے. ماشاءاللہ, فَمَن يَقْنُتْ مِنْكُنَّ لِلَّهِ وَرَسُولِ, اور اگر آپ, اگر آپ اللہ اس کے رسول کے لیے عبادت کریں
یعنی اس اپنے آپ کو خالص رکھیں, وتعمل صالحاً, اور نیک عمل کریں, نو تہا اجرہا مرتیں, تو ہم اجر بھی دو برابر دیں گے, اللہ کا انصاف ہے. وآتتنا لہر رزقاً کریما, ہم رزق کریم آپ کو دیں گے. یا نساء النبی, اے نبی کی عورتوں, لستن کا احد من النساء, آپ عام عورتوں کی طرح نہیں ہیں. ان تقیتن, اگر آپ تقوی اختیار کریں, اگر آپ تقوی اختیار کریں, فلا تخزعنا بالقول, تو پھر میٹھے میٹھے انداز میں بات نہ کیا کریں دوسروں سے. فیطمع الذی فی قلبہ مرض, تو جس کے دل میں مرض ہے اس کے دل میں تما آ جائے. کیا ظلم ہوا ہے تاریخ میں, عشرہ مبشرہ میں ان کو بھی شامل کر دیا گیا کہ جو بعد میں نیت رکھتے تھے کہ ہم نبی کی بیوی سے خواستگاری کریں گے. تو ایسا نہ ہو کہ جن کے دل میں تما ہے وہ جو مرض ہے وہ ان کے دل میں لالچ آ جائے. وَقُلْنَا قَوْلًا مَعْرُوفًا, ہاں ہم آپ سے یہ نہیں کہہ رہے کہ بہت میٹھے انداز میں اس طرح بات کریں کہ کسی کے دل میں مرض ہے تو تما آ جائے, لیکن آپ اچھی بات کریں, ہے نا. قُلْنَا قَوْلًا مَعْرُوفًا وَقَرْنَا فِي بُيُوتِكُنَّ, اور رہیں اپنے گھروں میں. سیلف ایکسپلینیٹری خدا کی قسم, سیلف ایکسپلینیٹری. ہم سے کہتے ہیں مولا کا مطلب یہ تھا, من کن تو مولا, اس کا مطلب تو وہی ہے نا جو ہے, یا اس میں بھی الگ الگ مطلب ہے. انہیں شکایت ہوئی کہ جب واپس پہنچی, علی نے مجھے 40 مردوں کے ساتھ بھیجا, باقی آپ کے ذہن میں سب نے نقابیں الٹی, فقط ایک مرد محمد ابن ابی بکر کے جو ان کے محرم تھے, باقی ساری مستورات. علی نے حرمت کا ہی خیال کیا. میں ہاتھوں کو جوڑ کے عرض کر رہا ہوں, جب واپس گئیں تو دل میں شکوا آ گیا کہ 40 مردوں کے ساتھ, جب تشریف لائی تھی ہزاروں مردوں کے ساتھ. اس وقت دل میں نہیں خیال تھا, اس وقت دل میں نہیں خیال تھا. میں تو انصاف کے ساتھ بات کر رہا ہوں, انصاف کے ساتھ. آئے بچوں, میں چاہ رہا ہوں آج آئے تتھی سمجھا کے انشاءاللہ جتنا میرے بھی ساتھ میں. یا نساء نبی لستن کا احد من النساء, آپ عام عورتوں کی طرح نہیں ہیں, آپ اس طرح سے بات نہ کریں کہ کسی کے دل میں جو مرض ہے تما آ جائے, آپ اچھی طرح سے لیکن بات کریں اور گھر میں رہیں. وکرنا فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولى, اور جو پرانی جاہلیت کی زینتیں اور باتیں وہ نہ کریں. واقمنا الصلاۃ, نماز قائم کریں. وآتینا الزکاۃ, زکات ادا کریں. وطعن اللہ ورسولہ, اللہ اس کے رسول کی اطاعت کریں. آپ انما یرید اللہ لیذھب عنکم رجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا, اللہ کا ارادہ ہے آپ اہل بیت کے لیے. یہ میں نے ترجمہ کیوں کیا, یہ ہے اب مقام مدح. ضمیر سے واضح, ضمیر سب کانشیس میں, ضمیر عربی زبان کی ضمیر, یعنی ابھی تک جب ازواج رسول سے خطاب ہے تو اگر آپ بات کر رہے ہیں مستورات سے تو عربی زبان میں کیا استعمال ہوگا, کننا تننا, یہ فارمیشن ہے اس کی, ان کن تننا تو ردنا, یہ بھی اسی فارمیشن سے, من کننا یقنت من کننا لستننا ان اتقیتننا ولا تخضعنا فی بیوتکننا ولا تبرجنا واقمنا واعطینا واتعنا. اور جہاں آیت کا ٹون بدلا, انما یرید اللہ لیذھب عنکن, ضمیر تو بدل گئی. اللہ کا ارادہ آپ کے لیے کننا ہے, پھر ان کم الرجس اہل البیت کچھ اور ہے یہاں پر. اللہ کا ارادہ ان کچھ اور کے لیے, ضمیر اللہ نے بدل دی. انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس کننا, نہیں اہل البیت وطہرکم تطہیرا, دوبارہ کنٹینیوشن, وذکرنا ما یتلا فی بیوتکن. تو اللہ کو خالی یہاں کیا ضرورت تھی کہ کم کہے, کننا کیوں نہیں کہا؟ انما یرید اللہ لیذھب عنکن, صرف ایک جگہ پہ ضمیر چینج ہے. اچھا پھر مولانا صاحب آخری بات, فائنل مسائل پہ جا رہا ہوں. مولانا صاحب پھر یہ کنفیوژن کرنے نہیں ہوتی نا,
ये आयत यहां होती ही ना, ये तो अभी आपको इतनी बहस करनी पड़ी, आयत होती ना किसी और मकाम पर होती, जरूरत क्या है इसको यहां रखने की? खुदा की कसम यही जरूरत है, को समझाना चाह रहा हूं, खुदा की कसम यही जरूरत है। इसलिए रसूल के अमल से समझाने की कोशिश करता हूं, आयत नाजिल हुई है, हुजूर अपने किसी घर से निकलते हैं, फातिमा सलाम अल्लाह के दर पर आते हैं, लोग कहते हैं सलाम अलैकुम, कुम, कभी सुना अस्सलाम वालेकुम या अहले बैतिन नबुवा? नहीं सुना ना, अस्सलाम वालेकुम या अहले बैतिन नबुवा। हुजूर ने अपने अमल से समझाया है, अल्लाह ने यहाँ आयत रख के समझाया है, मुस्तफा जहां से आ रहे हैं वो अहले बैत नहीं है, जहां पर जा रहे हैं वो अहले बैत। अल्लाह सुब्हान व तआला ने समझाया है मेरे भाई, यहां आयत रख के समझाया जाए कि ये दो अलग अलग कैटेगरीज है। आप अगर तक्वा इख्तियार करें आपको दो बराबर अजर देंगे, लेकिन अगर फाहिशा मुबैना किया दो बराबर सजा भी देंगे। लेकिन कुछ ऐसे जिनके लिए अल्लाह का इरादा तकवी नहीं है, उनसे तो हर रिस्क को दूर रखा अल्लाह ने। अब मैंने अर्ज किया, सोचने की बात ही नहीं कि फलां मजलिस में क्यों नहीं आता, ये मैं इस मजलिस की बात नहीं कर रहा, मैं इन जनरल बात कर रहा हूँ, उसका क्यों ताल्लुक नहीं आज़ादारी से, उसका क्यों ताल्लुक नहीं अहले बैत अलैहिम सलाम से। अल्लाह ने सिर्फ और सिर्फ रिस्क को दूर रखा है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, ताकि सब करीब है। बात तमाम हो गई अजीजों, बस ये वो खानवादा है, अल्लाहु अकबर, कि जो तहारत की उस मंजिल पर है, जिसके फजाइल ऐसे हैं तो फिर मसाइब भी वैसे हैं। मैं चाहता तो था कि फजाइल के बारे में थोड़ा सा और आगे जाऊं तो फिर और गुफ्तगु हो सकती है बारह, लेकिन वक्त की महदूदियत भी है, और मैंने अर्ज़ किया कि आप शायद कई मजालिस से होते हुए तशरीफ़ ला रहे होंगे, मैं भी आज ही कहीं बाहर से पहुँचा हूँ, एक मजलिस पढ़ के आपकी खिदमत में आ रहा हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त करम फरमाए और दुनिया व ज़मीन व आसमान के हर निज़ाम में कुछ हो नहीं सकता जब तक कि इज़्ज़त सैयदा ना हो, नहीं हो सकता। फातिमा, फातिमा के बाबा, फातिमा के बच्चे, सुभान अल्लाह, सलवातुल्लाह व सलामु अलैहि अजमईन। करती है तेरी ज़ात कभी बात खुदा से, मिलती है मोहम्मद को शिफा तेरी के साथ से, सुभान अल्लाह। इन्नी अजदूफी बदनी ज़ौका, मैं अपने बदन में ज़ौक महसूस कर रहा हूँ। करती है तेरी ज़ात के मुहद्दसा है बीबी का नाम, कि बीबी जो है वो हम कलाम होती हैं जिब्रील के जरिए से अल्लाह सुब्हान व तआला से। मिलती है मोहम्मद को शिफा तेरी के साथ से, राजी नजर आते हैं अली तेरी रज़ा से, हसनैन भी बनते हैं सखी तेरी अता से, ज़ैनब भी हैं पाकीज़ा तेरी पाक रज़ा से। अयाम अज़ा का जुमला है, वो बन जाता है अब्बास भी बस तेरी दुआ से, जिसके लिए ज़ारा दुआ करते हैं वो है अब्बास। मैं कहता हूँ शायद अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने हज़रत मोहसिन ने शहीद का बेहतरीन नेहमुल बदल अब्बास की सूरत में अली जन अबी तालिब को अता फरमाया। वो जो एक तिहाई नस्ल सादात को कत्ल किया गया ना, कभी अय्याम फातिमिया में आया आपकी खिदमत में तो सुनाऊंगा, हज़रत मोहसिन अलैहिस्सलाम की शहादत फ़कत एक फ़र्द की शहादत नहीं है, क़यामत तक एक तिहाई नस्ल सादात की शहादत है। नस्ल सादात जितनी भी है दुनिया में इस वक्त, या इमाम हसन अलैहिस्सलाम की औलाद है या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की औलाद है, हज़रत मोहसिन अलैहिस्सलाम की औलाद होती एक तिहाई सादात मजीद होते पूरी दुनिया में, यानी अगर इस वक्त पूरी दुनिया में 20 करोड़ सादात हैं तो 30 करोड़ होने चाहिए थे, 50 करोड़ सादात हैं तो मतलब 75 करोड़ होने चाहिए थे, करोड़ों की तादाद में ज्यादा होते, और क़यामत तक आते आते इसका आदत आप कोई तसव्वुर नहीं कर सकता। हज़रत मोहसिन अलैहिस्सलाम की शहादत 1/3 आले रसूल का कत्ल है, इसको समझे आप, वो शहादत तो हुई है लेकिन अल्लाह ने एक नेमुल बदल अब्बास अता किया, जिनके लिए सैयदा कहेंगी कि अब्बास तो मेरा बेटा है, उमुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा के शिकम अथर से, लेकिन मेरा बेटा है। कयामत में यौमतुल सरायर, मैंने गुफ्तगू करना थी आपने किस
लतीफ़ और किस रूहानी कैफियत में इस पूरी गुफ्तगू को सुना है, मुझे अंदाज़ा हो रहा था आपके चेहरों से किस तरह से आप मुंसलिक थे। अब आप इन जुमलों को सुनिएगा। क़यामत में यौम तुबला सराइर, क़यामत के दिनों में से नामों में से क्या नाम क्या है, जब राज खुलेंगे, सारे राज खुलेंगे ना क़यामत में। सैयदा सलाम अलैहा क़यामत में अब्बास को अपना बेटा कहेंगे, यानी अब्बास की हकीकत है फातिमा का बेटा होना। लिहाजा जनाब नेर जलालपुरी साहब ने कहा कि एक अब्बास ही दो माँ दिल बरे उम्मे बनी दिल बरे जहरा होगा, एक अब्बास ही दो माओं का बेटा होगा। अनीस कहते हैं, मैं मसाइब शुरू करने लगा हूँ, अनीस से कहते हैं कि जब बीबी सकीना सलामुल्लाह का जिक्र होना है ना, लेकिन मैं सबकाए सकीना के जिक्र से जा रहा हूँ शहजादी सकीना के जिक्र। हुसैन रुखसत हो रहे माँ की कब्र से, 28 रजब की शर जहन में रखिएगा। आई जहरा की सदा है, हाँ बुलाओ मेरा अब्बास दिलावर है किधर। जहरा कह रही है हुसैन से, देखो जहरे ही के तखयुल है, लेकिन इस तखयुल के लिए अनीस की रूह की बुलंदी चाहिए कि वो मकाम के एहतराम के हिसाब से उस तखयुल को लिखें। और वाक तखयुल वैसे नहीं है जिसमें पूरी वाकईत मौजूद है। हाँ बुलाओ मेरा अब्बास दिलावर है किधर, वो फिदा है मेरे प्यारे पर मैं सदके उस पर। जहरा कह रही है अबुल अब्बास के लिए, शिका में गैर से गो है पर वो मेरा है पिसर। ये सदा सुन के बरादर को पुकारे सरवर, अभी रहवार को आगे ना बढ़ाओ भाई, याद फरमाती है अम्मा इधर आओ भाई। आप तस्लीम और एहतराम देखिएगा अगले मिसरे में, आके अब्बास ने सर रख दिया पाई ने मजा। आके अब्बास ने सर रख दिया भाई ने मजार, आई जहरा की सदा मैं तेरी गुर्बत पे लेता, अपने प्यारों के बराबर मैं तुझे करती हूँ प्यार। जहरा कह रही जैसे हसन हुसैन मेरे प्यार है ना, अब्बास तू मेरा वैसे ही प्यार है, अपने प्यारों के बराबर मैं तुझे करती हूँ प्यार। ध्यान भाई की हिफाजत कर रहे ए जिनहार, बैत आपके हवाले आप जाने से अब्बास, कोई गुर्बत में इसे मार ना डाले। जहरा कह रही कोई गुर्बत में इसे अगला विषय सुनकर जो दिल में गम ना महसूस कर सके, फिर तो वो कैसे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का शिया है। जरा गौर कर, कोई गुर्बत में इसे मार ना डाले बेटा, मेरा शब्बीर है और तेरे हवाले। जहरा ने शब्बीर को अब्बास के हवाले लिहाजा उम्मुल बनीन पूछा करती थी क्या अब्बास मारा गया। अब्बास मुझे यकीन नहीं आता तेरे बाजू कलम हुए थे क्या। इस माँ की अजमत को समझिएगा, कभी एक फिक्रा आपको इंशाल्लाह अर्ज करूंगा। आशूर के दिन जितना अब्बास जमाने के सामने आए ना, वो उम्मुल बनीन के शीर का असर था, अभी हैदर के खून का असर सामने नहीं आया। इस जुमले की वजाहत कभी और सही। तो जब वापस पलटा काफिला, उम्मुल बनीन की रूह किस बुलंदी पर है, जब 28 अजब के लिए रिवायत है अपने बेटे को बुलाया था। देखो माँ तो कह सकती है ना अपने बेटे से इस कैफियत में, अब्बास हुसैन के साथ जा रहे हो ना, बगैर हुसैन के वापस नहीं आना, हुसैन नहीं आए तो वापस नहीं आना। अब्बास जो पहले कहा करती थी ये बीवी की मुझे फातिमा ना कहो, फातिमा तो वही फातिमा जहरा है, बाद में फिर कहती थी उम्मुल बनीन भी ना कहो, बेटे कहा रहेंगे जिनकी मेहमान से। चारों बेटे कुर्बान हो गए। तो बशीर जब वापस पहुंचे तो इतला दे रहे थे ना वहां पर, तो वो कहते हैं कि मुझे किसी ने बताया मौजूमा बीबी जो तशरीफ ला रही ना अब्बास की माँ है, इनको एक साथ नहीं बताएगा कि चारों बेटे मारे गए, क्योंकि माँ का दिल है बड़ी संगीन मुसीबत है। तो कहा क्या है बीबी, आपके एक फर्जन उस्मान इब्ने अली जिनका नाम मौला ने अपने बहुत करीबी दोस्त उस्मान इब्ने मदून के नाम पे रखा था, कब वो शहीद हो गए। बीबी ने कहा हुसैन की क्या खबर है। मसाइब को बहनों सुतूर समझिएगा।
किसी माँ को कहा जाए आपका बेटा माँ आ गया, अब हुसैन की क्या खबर है? कभी भी वो अब्दुल्ला भी मारे गए, हुसैन की क्या खबर है? जाफर भी मारे गए, हुसैन की क्या खबर है? रशीद कहता है मैंने सोचा अब मैं अब्बास का कहूंगा ना तो चीख मार के बोलेंगे। मैंने कहा बीबी अब्बास भी शाने लगाकर कुरान पर सो गए। तारीख में फिक्र है उम्मुल बनीन का, अगर कुछ ना हो हमारे लिए उम्मुल बनीन सलाम अल्लाह की जिंदगी में कुछ भी ना हो, एक जुमला काफी कयामत तक इस माँ की अजमत को समझाने के लिए। फरमा कुल्लुहुम अब्बास, क्या सब का सब माँ कह रही है। वमन तहत अल-खज़रा, और जो नीले आसमान के नीचे है, फिदान ले अभी अब्दुल्लाह के साथ, कुर्बान हो हुसैन पर। राजा जन्नत बकी जाती थी तो अपनी उंगली से अब्बास की कब्र का निशान बनाती थी, फिर निशान कभी मिटा देती थी और कहती थी नहीं अब्बास तुझ पर तो मैं नहीं रोऊंगी, इसलिए कि तेरी माँ तो जिंदा है, मैं उस हुसैन पर रोऊंगी कि जिसकी माँ जिंदा नहीं। फिर मिल आखिर माँ का दिल था, दोबारा से निशान बनाती, कहती कि या लैता काश मुझे मालूम होता, अकमा कान अखबरू, काश मैं जान सकती, बेअन्ना अब्बासन ततीउल यमीन, क्या अब्बास के बाकी बाजू कटे थे क्या, काश मैं जान सकती, अब मैं ज़माने हाल पढ़ रहा हूँ गोया, काश मैं जान सकती कि अब्बास के सर पर गोश लगा था क्या, मेरा बेटा इतना तवील कामत था, इतना शुजा था, किसकी जरूरत थी कि अब्बास के हाथ काट देता। अच्छा मालूम है ना अबुल फजल अब्बास इस्लाम के हाथ इन जालिमों ने सामने से आगे नहीं काट सके थे, ये फरार इब्ने फरार की औलाद है, हिम्मत क्या थी कि करार के बेटे के सामने आते, जब अब्बास मश भर कर चल रहे थे ना तो ये जालिम खजूर के दरख्तों के ऊपर चढ़े हुए थे और कल मतर तीन बारिश की तरह अब्बास पे बरस रहे थे। जब बारिश बरसती है तो चेहरे पर भी आती है, सीने पर भी आती है, एक तीर अब्बास की आंख में बरस गया। एक सवाल आपसे कर रहा हूं, इसमें पूरी मसाइब की दुनिया है, अब्बास के हाथ कट चुके हैं ना, पूरी मसाइब की दुनिया है यहां पर। अगर आपकी आंख में कोई जर्रा भी चला जाए तो सबसे पहले क्या करते हो, अपने हाथों से उस जर्रे को साफ करते हो ना, जिसके हाथ कट चुके हो और आंखों में तीर लग चुका हो। अब्बास ने सर झुकाकर जानवरों के जरिए तीर खींचना चाहा, सर पर गोश लगा, मेरे कटे हाथों वाला मारा जमीन पर गिरा। एक लम्हे में आ गया अब्बास की भतीजी तक, एक लम्हे में, सराए आजाद रखिएगा। तो उम्मुल बनीन क्या कह रही है, अब्बास मुझे यकीन नहीं आता, तेरे बाजू कट गए थे क्या, तेरे सर पर गोश लगा था क्या? अब्बास वैसे तो यकीन नहीं आता, लेकिन जब मैं सुनती हूँ कि सकीना को तमाचे मारे गए, जब मैं सुनती हूँ कि ज़ैनब की चादर छीन ली गई अब्बास, जब मैं सुनती हूँ कि किसी ने आबिद बीमार पर हकड़ियां भी पहनाई और अली की बेटियां कैदी बनाकर कूफा और शाम के बाजारों में फिराई गई, तो अब्बास मुझे यकीन आ जाता इसलिए कि अगर तू होता तो किसी की जरूरत हो। ताल्लुक समझ में आ गया सकीना और अब्बास का, ये वो बच्ची है कि इतने तमाचा खाया तो शायद बाप को बाद में पुकारा, पहले का चचा पानी नहीं चाहिए चचा, ताल्लुक सकीना और अब्बास का ये है। मसाइब को मैंने चाहा कि एक और कैफियत में बयान करके कुछ रिक्तत तारी हो जाए, गिरिया जिस कैफियत में मतलब आप तसव्वुर करें, ये बैनुल हरमैन है, अगर एक तरफ हुसैन का हरम, एक तरफ अब्बास का हरम, कभी अब्बास के हरम में सकीना के मसाइब पड़े, कभी हुसैन के हरम में अली अजहर का गुस्सा पेश कर। अब्बास और सकीना का ताल्लुक ये है कि अब्बास गए फुरात पर, वापस नहीं आए, जानते हो है ना, दो लाशें ऐसे थे जो खेमों में नहीं आए, एक अब्बास का लाश, एक हुसैन का लाश, बाकी लाशें इमाम हुसैन लेकर आए ना, अली अकबर का लाशें लेकर आए, कासिम का लाशें लेकर आए, और मोहम्मद की लाशें लेकर आए, लेकिन अब्बास का लाशा नहीं लेकर आए ना। फरमाया मौला मेरा लाशा यहीं छोड़ दीजिएगा, बस एक जुमला कह रहा हूँ, अब्बास का लाशा नहीं आया इसलिए कि वसीयत कर दी थी, हुसैन का लाशा इसलिए नहीं आया कि कोई लाने वाले नहीं बचा था, हुसैन का लाशा कोई नहीं बचा था,
इसलिए जुलजना ने अपनी पेशानी को रंगीन किया था फोन हुसैन इब्न अली से और उसने आकर खबर दी थी, इसलिए जुलजना हुसैन के लश्कर का एक सिपाही है, लिहाजा शबीह जुलजना का एहतराम करते हैं। अब्बास अल्लाह अकबर, तो अब्बास गए फुरात पर नहीं आए वापस। अच्छा सकीना गई शाम में, वहां से वापस नहीं आई, जरा मसाइल को समझना। हर बीवी वापस पलटी ना, अभी अरबईन आ रहा है ज़ारत पर जाने के लिए तड़प रहा है मोमिनीन, अरबईन आ रहा है, अरबईन पर ज़ैनब पहुंची थी हुसैन की खबर पर और आकर कहा कि भैया मैं शाम से वापस आ गई हूँ लेकिन आपकी अमानत शाम के जिंदा में छोड़ कर। मौलाना मिर्जा अतहर साहब हदीब अकबर अल्लाह मकाम फिक्रों को पढ़ते थे कि जब बीबी ज़ैनब पहुंची होगी हुसैन की खबर पर तो बरसिया और मातम गिरिया तो जरूर किया होगा, लेकिन आप कभी किसी बुजुर्ग से बात कर रहे हो, आपकी जिंदगी में ऐसे तजर्बा हुआ होगा ना, फितरत की बात है, आप किसी बहुत बुजुर्ग से बात कर रहे हैं, हो सकता है बहुत सारी बातें आप मुरूवत में हया में ना कह पाए, आपकी जबान रुके, लेकिन जब आप किसी बराबर से बात कर रहे हो तो फिर आप खुल के दिल का हाल बोलते हैं, ऐसा होता है या नहीं होता। तो वो कहते हैं कि हुसैन की खबर जब बीबी गई होंगी तो गिरिया तो किया होगा लेकिन शायद बहुत सारी बातें अभी पूरी नहीं कह पाई बीबी, पूरी उसे कहीं जब अब्बास की खबर पर आएंगे ना, अब्बास ताजियाने मारे गए, अब्बास तुम्हारी बहने बाजारों में नौ नौ घंटे खड़े रहे, अब्बास शाम के दरवाजे पर तीन दिन तक ज़ैनब खड़ी रही, अब्बास जिस सकीना के लिए पानी देने गए उस सकीना के रुखसारों का रंग बदलता रहा, कभी सियाह हो गया कभी सुर्ख हो गया कभी नीला हो गया अब्बास। इतने तमाचे खाए इस बच्ची ने, ये चचा और भतीजी हमेशा के लिए जुदा हो गए। अब्बास फुरात पर, सकीना शाम में, अब सकीना अब्बास की कब्र पर नहीं आई, अब्बास खैमों में नहीं आए सकीना के पास। एक जाकिर थे मौला के, ये मेरी तकरीर का आखिरी जुमला है, एक जाकिर थे मौला के, वो पहुंचे अबुल फजल अब्बास के रोजे पर, जली के सामने कहते हैं मौला आपने मुझे इज्जत मकाम सब कुछ अता किया है, कुछ ऐसा तोहफा अता करें कि जो सिवाय आपके दर से कहीं और नसीब ना होने पाए। किसी खादिम ने फौरन आकर कहा कि असल कब्र अब्बास में चलना चाहोगे हमारे साथ? मैंने कहा मौला करीम इब्ने करीम है, मैंने मांगा था मैं फौरन एक लम्हे में अता करवा दिया। कहकर कुछ और सादात इकराम के साथ पहुंचे कब्र अब्बास पर, वहां हमारा वजूद कांप रहा था। ये मुझे जाहिरी नजर आ रहे हैं, ये यूनुस भाई है सामने और जाहिरी है, ये सारे अतराफ में जो अरबईन पर हमसे हर साल मिलते हैं वहां पर बना में, ये सारे जाहिरी नजर आ रहे हैं, ये सामने हमारे मोहतरम भाई बैठे हुए हैं, आप में से कितने मोमिनीन, आप सब गवाही दीजिएगा, ऐसा होता नहीं होता। जब हम यहाँ से जाते हैं तो कितनी हाजतें सोची हुई होती हैं, बहुत सारी दुआएं सोची हुई होती हैं, मांगते हैं सब मांगते हैं, लेकिन जब पहली हाजिरी होती है तो कुछ होश होता है वहां पर, जब पहली दफा गुंबद नजर आता है वहां पर। जब पहली दफा सरी नजर आती है कुछ नहीं समझ आ रहा होता कि क्या कहे, बस या उसे या उसे या उसे, ऐसी सदा होती है ना। तो कहते हैं हम असल कब्र अब्बास में नीचे जेरे जमीन चले गए तो हमारा तो वजूद कांप रहा था पूरा, और वहां कब्र अब्बास पर पानी भी बह रहा है, आज तक फरात का पानी अब्बास से शर्मिंदा है। वो खादिम आया, उसने कुछ शीशियां दी, कह देखो ये शीशियां ले लो पानी भर लो, अब्बास की कब्र का मतलब अलग पानी है, ले जाना मरीजों को पिलाना शिफाया हुआ। एक सैयद थे, उन्होंने अपने पास से मश्क को निकाला, कहा मुझे इजाजत है कि मैं मश्क भर लूं यहाँ पर? उस खादिम ने जी जवाब दिया, जितना चाहता है पानी भर ले, पानी की कमी नहीं है कब्र अब्बास पर, जा। उसने मश्क को भरा, वापस आ गया बाहर, तो कहते हमने उनसे कहा कि माशाल्लाह इतना पानी आप लेकर आए तबर्रुक में, तो वहां पर अज़ादारों को बांटिएगा, मरीजों को बांटिएगा, सब शिफाया आप होंगे इंशाल्लाह, दुआएं देंगे। ये भी तफ़सीर का आखिरी जुमला, आप जाने शहजादी जाने। उसने कहा कि नहीं मैं इस पानी को लेकर अपने शहर थोड़ी जा रहा हूँ, जानते हो वो कहां पहुंचा, वो शाम में छोटी बीबी के मजार पहुंचा, कब्र अब्बास का पानी सकीना की कब्र पर बहाता जाता था और कहता जाता था ऐ मेरी शहजादी तूने अपने चचा से पानी मांगा था, मैं कब्र अब्बास का पानी लेकर आपकी कब्र पर आया हूँ, ऐ बीबी आपको बार शाम में प्यासी रहे बीबी, मैं पानी लेकर आया हूँ, प्यासी है सकीना, अल्लाह जाने सकीना का कहीं से, अल्लाह जाने एक एक कूदा यहाँ पर कितना तमाचे है, Ha ha ha!
उस बीवी पर सलाम जिसकी गोद में आखिर वक्त में हुसैन का खुलासा। खुदा किसी बच्ची को क्या मंदिर में इतने मासूम से प्यारे प्यारे बच्चे यहां तशरीफ फरमाए। तसव्वुर करो, 4 साल की बच्ची हो और बाप का सर मुड़ी गोद में बच्ची को दे दिया जाए। अल्लाह जाने सकीना के गम कितने ज्यादा थे कि यही कटा हुआ सर ही मरहम बन गए। सकीना झुककर हुसैन के लबों का बोसा लिया। उलमा कहते मंजर बदल गया था, सारी जिंदगी हुसैन ने झुककर सकीना को चूमा था, आज सकीना ने झुककर हुसैन को चूमा। बाबा ये गर्दन गिरा के किस लगा? बाबा आपकी दाढ़ी खून से खिजाब कैसे हुई? बाबा मेरे चेहरे पर लेकिन आपकी बच्ची भी तो जख्मी है, मेरे कानों से लहू बयान खत्म हो गई। मसीहा हुसैन दिया हुसैन